हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू समाधान एजुकेशन। आज हम लोग बात करेंगे यूपी ट्रिपल एस सी क्या ब्रेकिंग न्यूज है उसके बारे में जानेंगे। बात करेंगे जूनियर असिस्टेंट 2016 के बारे में, जूनियर असिस्टेंट 2019 के बारे में। हाई कोर्ट ने जूनियर असिस्टेंट भर्ती को लेकर यूपी सरकार एंड यूपी ट्रिपल एस सी से क्या जवाब मांगा है उसको भी हम लोग देखेंगे। सबसे पहले हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे चैनल सब्सक्राइब कर दीजिएगा। हमारे चैनल पर अपडेट रहने के लिए बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक एंड शेयर जरूर कीजिएगा। आप हमको इंस्टाग्राम फॉलो करना चाहते हैं, इंस्टा फॉलो कर सकते हैं। मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया है, तो देख लेते हैं। जैसे आप देख रहे हैं, इसमें कहा गया कनिष्ठ सहायक भर्ती, जूनियर असिस्टेंट भर्ती, रिक्त पदों को कैरी फॉरवर्ड करने पर जवाब तलब। तो आगे देख लेते हैं। इसमें कहा गया है इलाहाबाद हाई कोर्ट ने वर्ष 2016 की 5306 कनिष्ठ सहायकों की भर्ती में रिक्त रह गए पदों को अगली भर्ती के लिए कैरी फॉरवर्ड करने पर प्रदेश सरकार और अधीनस्थ सेवा चयन आयोग से 3 सप्ताह में जवाब मांगा है। तो कितनी टाइम दिया है? 3 सप्ताह में जवाब मांगा है यूपी सरकार और यूपी ट्रिपल एस सी से। तो आगे देख लेते हैं। इस संबंध में दाखिल याचिका में कहा गया है कि पद रिक्त होने के बावजूद उसी मेरिट में नीचे रह गए अभ्यर्थियों से भरने के बजाय अगली भर्ती के लिए कैरी फॉरवर्ड किया जा रहा है। तो पद खाली है, फिर भी अगली भर्ती के लिए कैरी फॉरवर्ड किया जा रहा है। तो आगे देख लेते हैं। आगे कहा गया है अनिरुद्ध पांडे सहित 24 अभ्यर्थियों की याचिका पर न्यायमूर्ति शेखर कुमार यादव ने सुनवाई की। याचिका का कहना है कि 1999 के शासनादेश में सिंगल कैडर पोस्ट की भर्ती में प्रतीक्षा सूची निकालना अनिवार्य है। तो इसमें कहा गया है 1999 के शासनादेश में सिंगल कैडर पोस्ट की भर्ती में वेटिंग लिस्ट निकालना अनिवार्य है। तो जो स्टूडेंट, जैसे मान लीजिए आपने एग्जाम दिया था, जो स्टूडेंट कुछ नंबर से रह गए थे उन्हें मौका मिल सकता है। तो जूनियर असिस्टेंट के लिए वेटिंग लिस्ट जारी की जा सकती है। जूनियर असिस्टेंट 2016 की भर्ती में जो स्टूडेंट कुछ नंबर से रह गए थे उन्हें मौका मिल सकता है। तो ये आपके लिए अच्छी खबर है, क्योंकि यदि आप कुछ नंबर से रह गए हैं तो आप वेटिंग लिस्ट जारी की जाएगी, तो उसमें आपको मौका मिल सकता है। जो भी सही एंड सटीक जानकारी मुझे मिलती है मैं आप तक पहुंचाने की कोशिश ज़रूर करती हूँ। फिर भी कोई डाउट है, कोई कन्फ्यूजन है तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। इससे रिलेटेड कोई भी खबर मुझे मिलेगी मैं आप तक पहुंचाने की कोशिश ज़रूर करूँगी। तो आज की वीडियो में इतना ही। मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू। जय हिंद, जय भारत।